इसे सुनने के बाद आप समझ जाएंगे कि ईश्वर जो भी हमारे लिए करते हैं वो हमारे भले के लिए ही करते हैं। एक चिड़िया ने शिकायत की, हे मेरे ईश्वर, बड़ी मुश्किल से मैंने घोंसला बनाया था, आपने तूफान भेज दिया और मेरा घर उजड़ गया। ऊपर से आवाज आई, तेरे घोंसले में सांप आया था, तुझे खाने के लिए इसलिए तूफान भेजा ताकि तुम जाग जाओ, वहां से उड़ सको और तुम्हारी जान सुरक्षित रहे। हमारी जिंदगी में कितनी मुसीबतें आती हैं, हमको पता भी नहीं होता कि हमारा ईश्वर हमें किस तरह परेशानी से बचाता है। अगर आपको लगता है कि ईश्वर आपको कष्ट के पास ले आए हैं तो भरोसा रखिए, वो आपको कष्ट के पार भी ले जाएंगे। महादेव, आज जो कोई वीडियो को लाइक करके कमेंट में हर हर महादेव लिखे, उसकी जीवन में ढेर सारा खुशियां भर देना। हर हर महादेव।